पहली ही बारिश में सेमरिया नगर पानी पानी हो गया है, जहां लोगों के घरों में नाली का गंदा पानी घुस जाने के कारण परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। नगर की नालियों की समय रहते सफाई नहीं की गई तो आने वाले समय में सेमरिया के पूरे नगर में बाढ़ की स्थिति बनेगी, साथ ही पूरा नगर दुर्गंध से सराबोर रहेगा।